Hello, good morning friends, myself Kedar Badeka, and today I am taking your 42 lecture of Basics of Industrial Engineering, and this is our last chapter from your GTU syllabus, which is about the waste management. So in today's lecture, we try to understand some of the basic things about the waste management. And this is a very crucial, or we can say that it is very intensive topics in the real-time study for the Indian perspectives. So basically, there are the many types of the waste which is generated in the industries, right? Suppose you observe, there are the many kind of the industries, right? Suppose we are as a very close to the mechanical engineering, there is the major kind of the wastage which is generated in our kind of the industries, which is kind of the material wastage, right? Some of the material has a different kind of the properties, and if you are not reproduce that materials in the proper kind of the way, it will definitely humiliating the surrounding environments. So suppose the plastic is one of the biggest advantage, example of this kind of the material. So we are observing that some kind of the wastage or plastics are, we can so around our natures, and which is degrading the our land properties, or we can say that it's very influencing the properties of the land. So we can say that the quality of the land, which is decreases due to some kind of the wastage of the plastics. So in today's lecture, we try to focus on the basic things about the waste management, what kind of the issues we are facing in nowadays for the Indians and the world global level. So let's start some basic discussions over the waste management. So suppose why we are studying. So the basic why, suppose we have to understand this why, what, why waste management, what is waste management, how the waste management, and some kind of the examples of the waste management. So suppose I have some kind of the examples with the why. So why we are studying the waste management? Because the waste generations nowadays, the generations of the waste which is increased day by day. So the peoples are not focusing on the earth craters, and they are not looking on the surrounding atmospheres, and we are dirties our living lands in with using some kind of the uses of the different kind of the materials. So now the waste management has a very impactful topic in this studies, because अगर आपको एक क्वेश्चन जो है वो आपके माइंड में ये चीज़ आ सकती है कि हम लोग जो है वो इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग पढ़ रहे हैं, राइट? अब इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग के साथ ये वेस्ट मैनेजमेंट हमें क्यों पढ़ा जा रहा है? अब तक तो ये वेस्ट मैनेजमेंट, अब जब कि आप जिसके भी पास इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग का जो ओल्ड सिलेबस होगा, तो उस ओल्ड सिलेबस में ये चैप्टर बिल्कुल नहीं था, राइट? वहाँ पे जो है ये चैप्टर का किसी भी तरीके का इन्वॉल्वमेंट नहीं था. ये नए आपके जो सिलेबस है वो नए सिलेबस में ऐड किया गया. अब ऐड क्यों किया गया? तो कि काफ़ी सारे इश्यूज़ जो है वो ऐसे हमें देखने को मिल रहे हैं कि जो अब एज एन इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग आप किसी भी तरीके के इंडस्ट्रीज़ के अंदर काम करते होगे, आइदर इट इज़ अ फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़, केमिकल इंडस्ट्रीज़, पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज़, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज़, प्लास्टिक इंडस्ट्रीज़, फर्टिलाइजर इंडस्ट्रीज़. सो सभी इंडस्ट्रीज़ के अंदर एज एन इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग जो है वो आपका एक जो है वो बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या होता है, तो आपने ऐसा प्लांट डिज़ाइन किया, सब कुछ आपके अंदर में जो था, तो आपने सब कुछ जो है वो एज एन इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग देखा. पर आपका अभी तक जो है वो हम लोग फोकस कर रहे थे कि मैक्सिमम विथ यूजिंग द मैक्सिमम रिसोर्सेज और द यूटिलाइजेशंस ऑफ द रिसोर्सेज,
we have to produce the best product with using the limited materials, right? हमें सबसे कम material use करके best quality product जो है वो बनाना है. फिर भी कुछ ऐसी conditions के अंदर ऐसे कुछ wastage जो है वो generate होते रहते हैं, और इसी wastage जो है जो इंडस्ट्रीज के लिए जो है वो काफ़ी बड़े बड़े इश्यूज क्रिएट कर सकते हैं फ्यूचर में. आप जिस भी, क्योंकि आप वेस्ट जनरेट कर रहे हैं, उस वेस्ट के सराउंडिंग्स जो है वो आपके एम्प्लॉयज भी काम कर रहे हैं, तो वो डायरेक्ट जो है वो उसका एक तरीके से इंटर रिलेशंस जो है वो आपके एम्प्लॉयज़ के साथ अब जुड़ रहा है, वो उन्हीं एटमोसफियर में काम कर रहे हैं. तो उसको जो है उसकी हेल्थ के साथ कुछ इश्यूज हो सकते हैं, उसी हेल्थ के इश्यूज के साथ जो है वो काम करेंगे, तो उस जो एक तरीके से इफ़ेक्टिवनेस जो है उस काम में जनरेट होनी चाहिए, वो एक तरीके की इफ़ेक्टिवनेस जो है वो आप जनरेट नहीं कर पाएंगे. तो ऐसे बेसिकली इश्यूज जो है वो ऐसे वेस्ट मैनेजमेंट के साथ जुड़े हुए हैं. अब दूसरा एक पर्सपेक्टिव, ये तो था थोड़ा एनवायरमेंट और हेल्थ के साथ हमने, इसी वेस्ट मैनेजमेंट का अगर हम लोग दूसरा पहलू को देखने की कोशिश करें, तो वेस्ट मैनेजमेंट जो है वो एक तरीके से अगर जितना भी वेस्ट हो रहा है तो उस वेस्ट से भी आप जो है वो रेवेन्यू जो है वो जनरेट कर सकते हैं, राइट? उस वेस्ट को मैनेज कैसे करें, राइट? दैट इज़ द वेस्ट मैनेजमेंट. तो एक तरीके का सपोज कि आपकी जहाँ जो वेस्ट जो है वो एक्यूमल हो रहा है, वो कहीं पर जो है वो एज ए प्रोडक्ट जो है वो यूज़ हो सकता है, राइट? जैसे एक मैं आपको एक बेसिक एग्जांपल दूँ कि जैसे बायोगैस जो प्लांट है, बायोगैस में से जो वेस्टेज क्रिएट हो रहा है, तो वो जो है वो एक तरीके से आपके कंपोस्ट खातर के तौर पे जो है वो आपके फार्मिंग के लिए हम लोग यूज़ कर सकते, तो उसका वेस्ट प्रोडक्ट था. पर यहाँ वो जो वेस्ट प्रोडक्ट था वो यहाँ पर जो है वो एज ए एप्लीकेशन के तौर पे हम लोग यूज़ कर सकते हैं. तो उसको, उस चीज़ को हम लोग, उस वेस्टेज को, उस स्क्रैप को किस तरीके से मैनेज कर सकते हैं, और उसको किसके साथ कैसे एक उसको रेवेन्यू के साथ जो है वो जनरेट कर सकते हैं, तो ये चीज़ समझने के लिए ये वेस्ट मैनेजमेंट टॉपिक जो है यहाँ पे इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग के अंदर जो है वो इंक्लूड किया गया. तो सबसे पहले हमें ये क्वेश्चन आता है कि क्यों वेस्ट मैनेजमेंट, तो वेस्ट जो जनरेशन हो रहा है उसके लिए, और द क्राइसिस एंड द अपॉर्चुनिटीज़, इसके साथ बहुत बड़े क्राइसिस जो है वो जनरेट हो रहे हैं, और उसी क्राइसिस से जहाँ जहाँ भी क्राइसिस जनरेट होते हैं ना, वहाँ वहाँ एक अपॉर्चुनिटी जनरेट होती ही होती है. जैसे आप देख लीजिए कि आप इस समय जो इंडिया के अंदर जो भी कोरोना वाली सिचुएशन है, इट इज़ द बिगेस्ट क्राइसिस इन द हेल्थ इंडस्ट्रीज़. अब हेल्थ इंडस्ट्रीज़ के अंदर एक अपॉर्चुनिटी निकल के बाहर आई कि जो भी मेडिकल इक्विपमेंट्स बना रहे थे, जैसे वेंटिलेटर्स बना रहे थे, हमारे पास इतने वेंटिलेटर्स नहीं थे. तो ये एक हमारी जो बेसिक एक जो ढांचा होता है ना हेल्थ का, वो हमें स्ट्रेंथ करने के लिए जो है वो एक अपॉर्चुनिटी लेके आए. सेकेंड, वॉट इज़ द वेस्ट मैनेजमेंट? द वेस्ट मैनेजमेंट इज़ अ गैप्स इम्पैक्ट एंड द कंसर्न्स. हाउ? विद द हेल्प ऑफ द PPE मॉडल, पब्लिक पार्टनरशिप्स के साथ जो है, पब्लिक पीपल पार्टनरशिप्स के साथ जो है हम ऐसे मॉडल्स डेवलप कर सकते हैं जिससे अच्छी तरह से वेस्ट मैनेजमेंट जो है वो परफॉर्म किया जा सकता है. और इसके क्या एग्जांपल्स हैं? तो काफ़ी सारे ऐसे पायलट प्रोजेक्ट्स जो है वो पूरे इंडिया में चल रहे हैं. यहाँ पे एक एग्जांपल्स के तौर पे एक मुंबई का एक एग्जांपल दिया गया है, जैसे वाटर हार्वेस्टिंग था, तो एक तरीके के वाटर वेस्टेज था. तो काफ़ी सारे ऐसे सिटीज़ हैं, जैसे रबर और प्लास्टिक, तो प्लास्टिक के लिए आपने एक एग्जांपल सुना होगा कि मुझे एग्जैक्टली आई थिंक इट्स मदुरई और आई थिंक इट्स मैंगलोर, दो में से एक जगह पे जो है जो वेस्टेज ऑफ प्लास्टिक्स है वो प्लास्टिक का यूज़ वो लोग जो है वो रोड बनाने के लिए उस प्लास्टिक्स के जो है वो छोटे छोटे दाने बना के उस प्लास्टिक को जो है वो जो वेस्ट था, पूरी तरीके से वेस्ट था, उसको जो है वो रोड कंस्ट्रक्शंस के अंदर यूज़ किया. जैसे आपके रबर के जो टायर्स होते हैं, वो टायर जैसे वो अब ख़राब हो चुके, वेस्ट हो चुके, तो उसी टायर में से काफ़ी लोग जो है वो उसका यूज़ कर रहे हैं रोड मैन्युफैक्चरिंग के अंदर. तो वो दोनों एप्लीकेशन में, जो वेस्टेज ऑफ रबर था, वेस्टेज ऑफ प्लास्टिक था, तो एक तरीके से वो जो ब्लैक चारकोल्स था उसको एक तरीके से पकड़ के रखने में जो है वो काफ़ी सारा हेल्प करता है.
तो ये एक तरीके से ऐसे काफ़ी सारे पायलट प्रोजेक्ट जो है वो इंडिया के अंदर चल रहे हैं सॉरी, और ये पायलट प्रोजेक्ट जो है वो काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं। नाउ दैट इज़ दी ओवरव्यू ऑफ द वेस्ट मैनेजमेंट। द इंडिया इज प्रोड्यूस्ड 42 मिलियन टन्स ऑफ द म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट एन्युअली एट अ प्रेजेंट्स। तो इंडिया के अंदर जहाँ भी म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस है वहाँ पे 42 मिलियंस जो है 42 मिलियन टन्स जो है वो सॉलिड वेस्ट जो है वो एन्युअली जो है वो जनरेट हो रहा है। पर कैपिटल जनरेशन ऑफ द वेस्ट विच इज़ वेरीज फ्रॉम द 200 ग्राम्स टू 600 ग्राम पर कैपिटा पर डे। हर एक घर की अगर पर कैपिटा हमें देखें तो 200 ग्राम से लेके 600 ग्राम जो है वो पर कैपिटा पर डे के अंदर जो है वो वेस्ट जनरेट हो रहा है। सो पर कैपिटा वेस्ट जनरेशन इज इंक्रीज बाय 1.3 पर एनुअल। वो हर वर्ष जो है वो 1.3% से जो है वो आगे बढ़ रहा है एनुअली। सो ईयरली विच इज इंक्रीज इन द वेस्ट जनरेशन इज अराउंड 5% एनुअली। तो इसी तरह से साल के सार दल सार इसका अगर इंक्रीजन रेट देखे तो औसतन जो है वो 5% जो है वो एनुअली वो इंक्रीज हो रहा है। तो आप देख सकते हैं कि जनरेशन ऑफ द MSW इन द वेरियस कंट्रीज वी कैन सो दैट द जो मैनुअल सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट्स जो है म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट जनरेशन्स हो रहा है तो हर एक कंट्रीज़ के अंदर आप देख सकते हैं कि 2000 हम लोग इंडिया जो है वो आई थिंक 10th to 11th रैंक पे है। तो अभी फर्स्ट रैंक के ऊपर जापान है और आप देख लीजिए कि उसके काफ़ी सारे नीचे इंडिया जो है जो पर डे कैपिटा जो है वो आप देख सकते हैं कि 0.46 केजी जो है वो 2006 में म्यूनिसिपल वेस्ट जनरेट कर रहा था। अब वो औसतन 2025 तक आते आते जो है वो 0.70 ग्राम यानी 700 ग्राम तक जो है वो पहुंच सकता है। तो ये एक तरीके से वो पर डे जो है वो ये चीज़ इंक्रीज हो रही है। जबकि आप देखो कि जापान जो है वो फर्स्ट नंबर पे था तो 2006 के अंडर जो है वो 1.46 केजी जो है वो म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट वो लोग वहाँ पे जनरेट हो रहा था। अब वो लोग ने काफ़ी सारे ऐसे मॉडल्स डेवलप किए जिससे वो मैनेजमेंट कैसे वो एक तरीके से सॉलिड वेस्ट को कैसे रिड्यूस किया जा सकते हैं, कैसे इसको रीयूज़ किया जा सकते हैं, क्योंकि रिड्यूस से ही रीयूज़ वो एक एप्लीकेशंस बाहर निकल के आती है। और वो लोग ऐसा एजम्पशंस लगा रहे हैं कि 2025 तक आते आते उसका जो है वो 0.17% उसका जो है वो जो प्रोडक्शंस है जनरेशन्स है वो कम हो जाएगा। तो एक तरीके से आप यहाँ पे कंपोजिशन देख सकते हैं कि कैसे कंपोजिशंस के अंदर जो है वो कैसा वेस्ट जनरेट हो रहा है। तो बायोडिग्रेडेबल्स जो है वो 52%, जैसे मेटल स्क्रैप्स रबर टेक्सटाइल 11%, स्टोन्स एंड रबर का जो वेस्ट है वो 6%, सैंड का वेस्ट है वो 20% है, प्लास्टिक जो है वो 6% है, पेपर प्रोडक्ट्स जो है वो 5%, ऐसे कंपोजिशंस के अंदर जो है वो वेस्टेज अभी तक जो है वो जनरेट हो रहे हैं। द करंट प्रैक्टिसेस इन द इंडिया द वेस्ट जनरेशंस और वी कैन से दैट इन द हाउस होल्ड्स इन द बिजनेस इन द इंडस्ट्रीज। सो व्हाट वी आर डूइंग, सो वी आर वहाँ से जहाँ से ये जनरेट हो रहा है तो हम इसको क्या कहाँ पे ले जाते हैं, तो एक ट्रांसफ़र पॉइंट पे ले जाते हैं, वहाँ पे उसका रिसाइकल होता है, रिसाइकल होके वो जो है वो उसका फाइनल एक डिस्पोजल सेंटर के ऊपर जाके उसका फाइनल जो है वो डिस्पोज कर दिया जाता है। तो ये दो कंडीशंस हो सकती है कि या तो वेस्ट जहाँ से जनरेट हो रहा है वहाँ से आप सीधा उसको डिस्पोजल के लिए ले जाएं, या फिर एक ऐसी जो रिसाइकल वाला जो एक साइकिल है वहाँ पे जो क्या है कि वेस्ट जहाँ से भी जनरेट होता है हाउस होल्ड वेस्ट है, बिजनेस वेस्ट है, इंडस्ट्रीज वेस्ट, उसको एक ट्रांसफ़र पॉइंट के ऊपर लाया जाए, एक जगह पे लाया जाए, वहाँ पे उसको रिसाइकल किया जाए, उसको ट्रांसफ़र किया जाए
उसका जो एक तरीके से बोल सकते हैं कि इसके अंदर जो भी हैज़र्डियट कंटेंट है उसको माइल्यूट किया जाए, डाइल्यूट किया जाए, और फिर उसको रिसाइकल करके जो है वो उसका रीयूज़ किया जाए या फिर उसको दूसरे प्रोडक्ट में कन्वर्ट किया जाए। तो ये प्रैक्टिसेस इंडिया के अंदर करंट डेज के अंदर हो रही है। क्या इश्यूज है इसके अंदर? सो अ लैक ऑफ एक्सपर्टाइज एंड द एक्सपोजर्स टू सिटी वेस्ट मैनेजमेंट यूजिंग अ मॉडर्न टेक्निक्स एंड द बेस्ट प्रैक्टिसेस। तो एक तरीके से लैक ऑफ एक्सपर्टाइज है इस फील्ड के अंदर। सेंड द लैक ऑफ अवेयरनेस विच इज क्रिएशंस इन द मैकेनिज्म। एक तरीके से हमारे पास एक अवेयरनेस जो है वो बहुत कम अवेयरनेस है कि कैसे इसका पूरा जो है इसका मैकेनिज्म जो है वो क्रिएट कर सकते हैं हम। देन अ लैक ऑफ मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम, हमारे पास एक मैनेजमेंट MIS सिस्टम जो रहता है वो एक तरीके से बहुत पुअर वर्किंग ऐसे सिस्टम्स हैं जिससे हम इस इशू को जो है वो सॉल्व कर सकते हैं। द इशू विच इज इन्वॉल्व इन द वेस्ट मैनेजमेंट इज लाइक दैट द एब्सेंस ऑफ द सेग्रीगेशन ऑफ द वेस्ट एट द सोर्स। सो द एब्सेंस ऑफ द सेग्रीगेशन ऑफ द वेस्ट एट द सोर्स, तो एक तरीके से एब्सेंस है जो सेग्रीगेशंस का वेस्ट का। देन अ लैक ऑफ अ प्रॉपर इंस्टीट्यूशनल सेटअप फॉर द वेस्ट मैनेजमेंट प्लानिंग एंड डिजाइनिंग इन द अर्बन एंड द लोकल बॉडीज। अ लैक ऑफ टेक्निकली ट्रेन मैन पावर्स, तो वहाँ पे एक टेक्निकली ट्रेन मैन पावर की बहुत ज़्यादा कमी है जो इस वेस्ट मैनेजमेंट को सही तरीके से समझ पाए और इसको ट्रीट कर पाए। एंड लैक ऑफ कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट, यहाँ पे हमारी जो ह्यूमन कम्युनिटीज़ है उनका इन्वॉल्वमेंट, बहुत कम इन्वॉल्वमेंट देखने को मिलता है। इसी वजह से जो है वो इश्यूज़ ऐसे जनरेट हो रहे हैं। और उसका मेजर इम्पैक्ट जो है वो सोसाइटी के ऊपर क्या पड़ रहा है, तो पब्लिक हेल्थ के ऊपर सबसे उसका बड़ा इफेक्ट जो है वो हमें देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट विच इज़ द एनवायरमेंटल इश्यूज आर इन्वॉल्व विद द वेस्ट क्रिएशंस। देन आवर इकोनॉमी इज टोटली अफेक्टेड विद दिस वेस्ट मैनेजमेंट्स, क्योंकि वेस्ट आपका ज़्यादा होगा क्रिएट, तो आपको दरअसल जो आप प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं वो प्रोडक्ट जो एक्चुअल कॉस्टिंग है वो ज़्यादा होगा। एक्चुअल कॉस्टिंग ज़्यादा होगा तो वो मार्केट में ज़्यादा प्राइस के ऊपर बिकेगी, ज़्यादा प्राइस के ऊपर बिकेगी तो एक्चुअली जो है वो हमारा पर कैपिटा पर डे इनकम्स है, जो ओवरहेड इनकम्स होती है उस हिसाब से वो लोग हम लोग एफोर्ड नहीं कर पाएंगे। एंड इट इज़ ऑल्सो डैमेजिंग सम काइंड ऑफ द लिविंग कंडीशंस इन दी अवर अर्थ ऑल्सो। So, what are the objectives of the waste managements? Why we are focusing on the waste managements to reduce the generations of the waste? हमें किसी ना किसी तरीके से हमारा फोकस जो है वो कहाँ पे आना है। हम ये वेस्ट मैनेजमेंट क्यों स्टडी कर रहे हैं? तो वेस्ट मैनेजमेंट हम लोग स्टडी करने के पीछे हमारा जो बेसिक ऑब्जेक्टिव्स है ये वही ऑब्जेक्टिव हम हमें किसी ना किसी तरीके से हम ये जो वेस्ट जो है वो जनरेट हो रहा है उस वेस्ट को कैसे हम लोग कम करें। To make a collections and transportations of the waste more efficient, किसी भी तरीके से हम लोग इसका वेस्ट को कलेक्ट करने का प्रोसीजर जो है वो और उसका ट्रांसपोर्टेशन जो है वो किसी तरीके से इफ़िशेंट बनाए। To explore the opportunity in the recycling and the reuse of the waste. ये इंडिया के अंदर सबसे बड़ी दिक्कत जहाँ तक मुझे लगता है वो है कि हम कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटी को एक्सप्लोर नहीं कर पा रहे जिससे हम लोग किसी चीज़ को रिसाइकल कर पाए। और तो ये एक बहुत बड़ा इश्यूज़ है। तो हमें अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो रिसाइकल के अंदर जो है उसको जनरेट करने पड़ेगी जिससे हम लोग इस चीज़ को रीयूज़ कर सके उस वेस्ट को। तो ऐसी अवेयरनेस जो है ऐसे कुछ टेक्निकल मेथड्स जो है वो हमें ऐसे डेवलप्ड करने पड़ेगी। टू बिल्ड अ सस्टेनेबल सिस्टम फॉर द एनर्जी रिकवरी फ्रॉम द वेस्ट। एंड लास्ट ऑब्जेक्टिव विच इज़ टू कैपिटलाइज ऑन द स्ट्रेंथ ऑफ द प्री एग्जिस्टिंग इंस्टीट्यूशंस एंड द ऑर्गेनाइजेशंस। नाउ व्हाट इज द प्रपोज्ड सिस्टम्स इन द वेस्ट मैनेजमेंट? सो there is the basic waste hierarchy is the integrated, suppose in the waste hierarchy the first step with the integrated solid waste management which is the ISWM, right? Then it is we are doing some kind of the waste audits in the cities. aap dekhte hai ki abhi kafi dino se jo hai wo aap sun rahe hoge ki jaise
हमारे सिटीज़ के अंदर जो है वो स्वच्छता के लिए जो है वो रैंकिंग दी जाती है कि हम लोग कैसे सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को हैंडल करते हैं, कैसे वेस्ट को रीजनरेट करते हैं, कैसे वेस्ट जो प्रोडक्शंस है उसको कम करने की कोशिश कर रहे हैं, और इसी तरीके से सस्टेनेबल सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट जो है हम उसके ऊपर कैसे फोकस कर रहे हैं, उस हिसाब से जो है ये एच या चार प्रिंसिपल्स के ऊपर ये पूरा सिस्टम को प्रपोज्ड किया गया है। तो बेसिकली द इंटीग्रेटेड सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट ISWM वेस्ट ऑडिट, थ्रू द ऑडिट वी कैन फाइंड द व्हाट आर द प्रॉब्लम इन द सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट्स एंड वी हैव टू फोकस्ड ऑन द सस्टेनेबल वेस्ट मैनेजमेंट्स। सो अ वेस्ट हायरार्की व्हिच इज फर्स्ट वी हैव टू फोकस ऑन द रिड्यूस्ड, देन आफ्टर द सम काइंड ऑफ द ट्रांसफॉर्मेशंस वी हैव टू फोकस ऑन द रीयूज, देन रिसाइकल्स, देन द कंपोजिटिंग्स एंड द एनर्जी रिकवरीज एंड द डिस्पोजेबल्स। जो आपके पास कम से कम ऐसा वेस्ट लास्ट में जो क्रिएट होगा आप सिर्फ उसको डिस्पोज करने के बारे में सोचें, वहाँ तक ऊपर जो है आप सोच सकते हैं कि उससे हम लोग कैसे एनर्जी जनरेट कर सकते हैं, कैसे इसको रिसाइकल कर सकते हैं, कैसे इसको रीयूज कर सकते हैं, कैसे इसको वेस्ट को रिड्यूस कर सकते। तो इस हायरार्की के अंदर वेस्ट मैनेजमेंट जो है वो वर्क करता है। अब जो ये इंटीग्रेटेड सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट जो है वो क्या है, इट इज़ अ स्ट्रेटेजिक अप्रोच टू अ सस्टेनेबल मैनेजमेंट ऑफ द सॉलिड वेस्ट। ये एक तरीके का स्ट्रेटेजिकल अप्रोच है जो सस्टेनेबल सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के अंदर यूज होता है। इट इज़ कवर ऑल द सोर्सेज एंड ऑल द आस्पेक्ट। ये जो है इसके अंदर सारे जो है वो सोर्सेज और आस्पेक्ट जो है वो कवर होते हैं। इट्स कवर द जनरेशंस, सेग्रीगेशंस, ट्रांसफर्स, शॉर्टिंग्स, ट्रीटमेंट्स, रिकवरीज, डिस्पोजेबल्स एंड इंटीग्रेटेड मैनर्स। सो इट इज़ ऑल्सो एम्फसिस ऑन मैक्सिमाइजिंग द रिसोर्स ऑफ द यूज एफिशंसीज। सो what is happening in the west audit, so in the west audit first the history of the lessons we are focusing, then we are taking look around hum apne aaju baaju isko dekhte hain fir uske bare mein plan karte hain and we are getting down and dirties and what does it all means, this is the west audit. So this is the basic steps of the how we can इन्वॉल्विंग विद द बेटर प्रिंसिपल्स ऑफ द वेस्ट मैनेजमेंट। आज के लेक्चर्स के अंदर हमें ये चीज़ वेस्ट मैनेजमेंट के बेसिक्स के ऊपर फोकस करने की कोशिश की है। अगर आज के लेक्चर्स के अंदर आपको किसी भी तरीके की डिफ़िकल्टीज है, कुछ चीज़ समझ में नहीं है, तो आप मुझे कॉमेंट सेक्शंस के अंदर पूछ सकते हैं। आपको ये वीडियो लेक्चर देखने के बाद आपका जो एनरोलमेंट नंबर जो है वो कॉमेंट सेक्शंस में लिखना है, वो आपके अटेंडेंस के तौर पर जो है वो यूज़ किया जाएगा। So thank you so much for watching this video lecture. This is all about the today's lecture. Thank you so much.